नमस्कार दोस्तों, मैं हूं स्वाति। आप सब कैसे हैं? आई होप आप सभी अच्छे होंगे क्योंकि कोरोना काल में सबका अच्छा रहना बहुत ज़रूरी है। आजकल तो हल्की सर्दी जुकाम हो रहा है तो भी लोग डर रहे हैं, तो डरिए नहीं, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो बढ़ते हैं आज की टॉपिक की ओर। आज का टॉपिक है कि वेंटिलेटर क्या है, यह कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए कितना ज़रूरी है और इसे आईसीयू में ही क्यों लगाया जाता है। वेंटिलेटर की चर्चा बहुत आम हो गई है क्योंकि कोरोना वायरस के अलावा आजकल वेंटिलेटर भी बहुत ज़्यादा चर्चे में है। इसके पहले वेंटिलेटर का बहुत कम नाम सुना होगा। बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने वेंटिलेटर का सिर्फ नाम सुना है, इसके बारे में जानते नहीं कि वेंटिलेटर क्या है, यह मरीजों के लिए कितना ज़रूरी होता है, क्यों ज़रूरी होता है और इसे आईसीयू में ही क्यों लगाया जाता है। इस तरह की तमाम बातें हैं जो आज इस वीडियो में हम जानेंगे। पहले जानेंगे कि वेंटिलेटर क्या है। बहुत सरल भाषा में कहें तो ये एक तरह की मशीन होती है जो कि ऐसे मरीजों की मदद करता है जिन्हें सांस लेने में बहुत तकलीफ हो रही हो या फिर खुद से सांस ना ले पा रहे हों। सांस लेने में तकलीफ केवल कोरोना संक्रमित मरीजों को ही नहीं होती, अस्थमा और इस तरह की बहुत सी बीमारियां हैं जिनमें सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है। जब मरीज़ की हालत बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाती है और उसे सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है तो ऐसी हालत में मरीज़ को वेंटिलेटर पर रखा जाता है जिससे कि मरीज़ आसानी से सांस ले सके और डॉक्टर अपना इलाज कर सके, फेफड़ों को दोबारा काम करने लायक बना सके। अब जानेंगे कि वेंटिलेटर कितने तरह के होते हैं। वेंटिलेटर दो तरह के होते हैं। एक होता है मैकेनिकल वेंटिलेटर। जो मैकेनिकल वेंटिलेटर होता है इसकी नली को मरीज़ की सांस वाली नली में जोड़ दिया जाता है जिससे कि मरीज़ के फेफड़ों में आसानी से ऑक्सीजन जा सके और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाला जा सके। वहीं जो दूसरा इन्वेसिव वेंटिलेटर है, इन्वेसिव वेंटिलेटर का काम ये नहीं होता कि उसकी मरीज़ की सांस वाली नली में डाल दिया जाए। इसका काम होता है मुंह और नाक को मास्क के जैसे ढक के रखे और मरीज़ को आसानी हो सांस लेने में और डॉक्टर को भी आसानी होती है मरीज़ का इलाज करने में, क्योंकि जो सांस लेने की प्रक्रिया होती है वो वेंटिलेटर के द्वारा पूरी करा दी जाती है जिससे कि मरीज़ को बचाने में भी आसानी हो जाती है। अब हम जानेंगे कि कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए वेंटिलेटर इतना ज़रूरी क्यों है। विश्व संगठन WHO के मुताबिक कोविड-19 से संक्रमित 100 में से 80% जो मरीज़ होते हैं वो घर में ही ठीक हो जाते हैं, लेकिन उनमें 20% मरीज़ जो हैं तो उन्हें हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत पड़ती है। उनमें से 15% जो मरीज़ होते हैं तो वो तो ठीक होकर आसानी से घर आ जाते हैं, लेकिन उनमें से 5% जो मरीज़ होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा संक्रमण फैल जाता है फेफड़ों में। जब संक्रमण बहुत ज़्यादा फेफड़ों में फैल जाता है जिसकी वजह से फेफड़ों में पानी भर जाता है तो मरीज़ को सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है और इस तकलीफ को दूर करने के लिए वेंटिलेटर की मदद ली जाती है। वेंटिलेटर पर मरीज़ को रखने से उसे सांस लेने में कोई तकलीफ नहीं होती। वेंटिलेटर की सहायता से मरीज सांस लेता रहता है और शरीर में ऑक्सीजन की पर्याप्त मात्रा में बनाए रखने की कोशिश की जाती है और अब वेंटिलेटर की सहायता से मरीजों की जान को बचाया जा सकता है। लेकिन अगर वेंटिलेटर ना हो तो ऐसे में मरीज की जान जाने का भी खतरा है। अब हम जानेंगे कि वेंटिलेटर को आईसीयू में ही क्यों रखा जाता है। आईसीयू जिसे इंटेंसिव केयर यूनिट बोलते हैं, तो ये ऐसा कमरा होता है जहाँ पर बहुत ही आधुनिक मशीनें लगाई जाती हैं, क्योंकि ऐसे कमरे में बहुत ही गंभीर मरीजों को रखा जाता है जिन्हें किसी भी तरह की इस मरीज को किसी भी तरह की मशीन की ज़रूरत पड़ सकती है। उन ज़रूरी मशीनों के साथ साथ वेंटिलेटर को भी लगाया जाता है जिससे कि मरीज़ को इस कमरे में हर तरह की सुविधा मिल सके और हर तरह से मरीज़ को बचाया जा सके। तो दोस्तों, अगर ये मेरा वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल स्वीट सी स्वाति को सब्सक्राइब कीजिए।